महादेवଙ୍କ रहस्यमय मंदिर 12 वर्षरे थरे हुए वज्रपात। वज्रपात को नहीं रही पौराणिक कहानी। भगवान शंकर करथिले दैत्यर वध। हिमाचल प्रदेश रे अनेक देवादेवी मंदिर रही जो कारणरू एही राज्य को देवभूमि मध्य कुहा जाए। एठारे एमिति एक मंदिर रही जार स्वतंत्र विशेषत्व रही। हिमाचल प्रदेश कुल्लू सहर व्यास एवं पार्वती नदी संगम स्थल पर्वत निकटरे भगवान शंकर मंदिर रही। कुल्लू निजर सुंदर उपत्यका पाई सारा भारत में जनाशुना। एही सबुज उपत्यका मध्यरे बिजली महादेव नामक एक मंदिर अवस्थित। यह भगवान शिवंकर एक मंदिर, किंतु यह एक साधारण मंदिर नुहे। एही मंदिरर नाम बिजली महादेव मंदिर पछरे एक गभीर रहस्य लुचि रही। बहु वर्ष पूर्वे घटिथिबा एक घटना आधार रे एठारे बिजली महादेव नामक एक मंदिर निर्माण करा जायथिला। यह बेस रहस्यमय, जार रहस्य आज पर्यंत केही जानि पारि नाहंती। प्रति 12 वर्षरे थरे ठीक यही मंदिर उपरे वज्रपात होइथाए। एहा परे मध्य मंदिरर कौनसी क्षति होई न थाए। पौराणिक मान्यता अनुजाई एही मंदिर जो घाटी उपरे थिला सेठारे एक साप बास करुथिला, जाहाको भगवान शंकर मारिथिले। एहा परे एठारे वज्रपात होइथिला, फलरे शिवलिंग खंड विखंडित होई जाइथिला। एहा देखि पूजारी शिवलिंग उपरे मार्बलर आवरण देइथिले, जहाद्वारा भगवान शंकर को आश्वस्ति मिलिथिला। लोककथा अनुजाई कुलांत नामक एक दैत्य निज शक्तिर आधार रे सापर रूप धारण करि नेउथिला। एही दैत्य साप रूप धारण करि मथाण गाँ निकट व्यास नदी रे एपरि बसीगला जे नदीर प्रवाह रहीगला और सेही स्थान रे ही पानी बढ़िबाकू लागिला। एहा देखि महादेव क्रोधित होई एक माया रचना कले। शंकर दैत्य निकटकू ता लांजरी निया लागि जाइथिबा कहिथिले। एहा सुनी से पछुकू मुह करिबा मात्रे महादेव ताकू त्रिशूल रे प्रहार करी तार वध करिथिले। एही दैत्यर विशालकाय शरीर पहाड़ रे परिवर्तन होइगला, जहाकू कुल्लू पहाड़ बोली कुहा जाए। कथा अनुसारे भगवान शंकर दैत्यर वध करिबा परे इंद्रंकू कहिथिले प्रति 12 वर्ष को थरे एठारे वज्रपात करिबाकू। भगवान एपरी करिबा पाई कहिबार कारण हेउची कौनसी जनधनर क्षति न होबा पाई। भगवान निजे वज्रपातर प्रभाव को सह्य करी निज भक्तंकर रक्षा करुथिबा लोकविश्वास रहिछि। एहा फलस्वरूप एही मंदिर रे प्रति 12 वर्ष को थरे भयंकर वज्रपात होइथाए। वज्रपात कारणरू मंदिरर शिवलिंग खंड विखंड होई जाए बोली कुहा जाए। एहा परे प्रभुंक पीड़ा दूर करिबा पाई मंदिरर पूजारी औषध स्वरूप खंडित शिवलिंग रे लहुड़ी लगाई थांती। ब्यूरो रिपोर्ट, डेटलाइन ओडिशा।